आज हम करने वाले हैं Lenovo IdeaPad Gaming 3, उसका मॉडल नंबर है 16IAH7। आज हम उसमें करने वाले हैं रैम अपग्रेडेशन। आप देख सकते हैं ये लैपटॉप Core i7 है 12 जनरेशन। इसमें रैम है 8+8 16 GB रैम है। आज हम इसमें करने वाले हैं 16+16 32 GB रैम करने वाले हैं। हम अभी देख सकते हैं रैम। मैं आपको इसका मॉडल नंबर बताऊंगा। हम लैपटॉप को ऑन करेंगे। इसका बूट मेन्यू बाइस मेन्यू है F2। यहाँ पर आप जाके देख सकते हैं मोर सेटिंग में। यहाँ पर आपको दिखेगा प्रोडक्ट नेम IdeaPad Gaming 3 16IAH7। अभी हम इसको ऑफ कर देंगे। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर स्क्रूज रहेंगे, आपको देखना रहेगा। यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 स्क्रूज रहेंगे। उसके बाद इसके बैक साइड में भी स्क्रूज रहेंगे। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पूरे ओपन करना रहेगा। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 4 साइड के स्क्रूज लॉन्ग स्क्रू है, ये देख सकते हैं आप। और ये नीचे के जो 4 स्क्रूज रहेंगे वो शॉर्ट स्क्रूज रहेंगे, स्मॉल स्क्रूज रहेंगे, वो आपको यहाँ पर देखना है। जो स्क्रू जहाँ से निकल रहा है आपको वहाँ पर ही लगाना है स्क्रू। अभी हम इसका ओपन कर चुके हैं बैक साइड के स्क्रूज। अभी हम इसका जो है सो यहाँ के स्क्रूज ओपन करेंगे USB पोर्ट करने के। यहाँ का भी छोटा स्क्रू आप देख सकते हैं। ये भी स्मॉल स्क्रू। अभी आपको यहाँ से ये लॉकिंग सिस्टम रहेगा, यहाँ से आपको ये निकालना है। अभी हम इसको थोड़ा पुश करेंगे। लॉकिंग सिस्टम ये निकल चुका है, आप देख सकते हैं। मैंने इसका लॉक निकाल दिया, बैक कवर इसका जो USB पोर्ट चार्जिंग पोर्ट करने का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी स्क्रूज रहेंगे। अभी हमने इसके स्क्रूज ओपन कर दिए हैं ऑलरेडी। अभी आपको बैक साइड में यहाँ पर भी स्क्रू रहेगा बेस कवर का, स्मॉल स्क्रू यहाँ पर एक, यहाँ पर एक, ये 2 कॉर्नर्स में, ये भी आपको ओपन करना रहेगा। यहाँ का स्क्रू का साइज अलग है, तो आपको जो स्क्रू जो साइज से निकल रहा है साइड से, वहाँ से ही आप लगाइए जब आप रिटर्न फिक्सिंग करेंगे। अभी हम इसको कवर निकालेंगे इसका। आपको नॉर्मली ओपन करना है लैपटॉप को थोड़ा कवर। इसके बाद में आपको नॉर्मली छोटा सा ट्यूज़र रहेगा, आपको उससे ओपन करना रहेगा लैपटॉप। यहाँ से हम ओपन कर रहे हैं इसको। आप देख सकते हैं स्लोली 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 मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। ये 2 साइड से ओपन हो चुका है, 1 साइड इसका यहाँ है। इसको हम नॉर्मली ओपन करेंगे। ये भी ओपन हो चुका है। अभी हम इसका फ्लैप डाउन कर देंगे। आप देख सकते हैं हम इसको नॉर्मली इसको पुश करके ओपन करेंगे। ये इसका बेस ओपन हो चुका है। ये आप इसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं लैपटॉप का। ये सबसे पहले आपको लैपटॉप में इसका बैटरी रिमूव करना है। जो भी आप जब भी इसका हार्डवेयर चेंजेस करेंगे, यहाँ पर बैटरी का सेक्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। अभी हम इसका बैटरी रिमूव करेंगे। अभी ये बैटरी इसका रिमूव हो चुका है, तो अभी इसमें आपको हार्डवेयर में कुछ भी शॉर्ट होने के चांसेस नहीं है, कुछ भी आपको ट्रबल नहीं होगा आपको इसके अंदर। यहाँ पर इसका रैम का सेक्शन है, ये रैम कवर है। अभी हम इसको निकालेंगे। नॉर्मली आप पुश करके निकाल सकते हैं इसको। ये रैम कवर हम निकाल चुके हैं। यहाँ पर रैम के ऊपर भी आपको ये थर्मल पैड लगाया हुआ है कि रैम हीटिंग नहीं होना बोल के। आप देख सकते हैं इसमें 8 GB रैम है ऑलरेडी, कंपनी इंस्टॉल 8+8 16 GB सैमसंग ब्रांड का। हम इसमें सैमसंग ब्रांड इसमें इंस्टॉल करेंगे। हम इसको रिमूव करते हैं। जब भी आप इसको रैम रिमूव कर रहे हैं, ये लॉक को ओपन करना रहेगा। अभी हम इसको ओपन करेंगे। ये आपको ओपन हो गया है। एक रैम हम रिमूव करें, ये सेकेंड रैम।
अब हम इसमें रैम इंस्टॉल करेंगे। सैमसंग DDR4 16 GB रैम। आप देख सकते हैं ये रैम है 16 GB PC4 3200 इसका फ्रीक्वेंसी। अभी हम इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं। ये हम फर्स्ट स्लॉट में इसको इंस्टॉल कर चुके हैं। अभी सेकंड रैम करेंगे। अब देखिए मैं सेकंड रैम इंस्टॉल कर रहा हूँ। ये सेकंड रैम मैं इसमें लगा दिया हूँ। अभी हम इसमें प्रेस करेंगे। लॉक होगा, जब तक ये लॉक नहीं होगा आपका रैम फिक्स नहीं बैठेगा। ये आपको जब तक साउंड नहीं आएगा जब तक ये लॉक नहीं बैठेगा, जब तक आप प्रेस करना है इसको। चलिए अब हम ये फिक्स कर चुके हैं रैम इसके। अभी हम इसका रैम का कवर लगाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी कवर लगा रहे हैं यहाँ पर एक लॉक है, यहाँ पर एक लॉक है, आप उसको ध्यान से लगाना है। अभी मैं रख दिया हूँ, यहाँ पर आपको प्रेसिंग रहेगा नॉर्मली। तो ये लॉक हो चुका है। अभी हम इसको लॉक कर दिए हैं रैम। ये सेफ्टी के लिए है, जब रैम हीट होगा तो आपको हीट सिंक जो है उसका हीटिंग आउट करेगा इधर से। अभी इसको बेस कवर लगाते हैं, फिक्सिंग कर देते हैं। अभी ये रहा बेस कवर, इसको फिक्स कर रहे हैं। अभी मैं इसका बेस कवर रख दिया हूँ। आप नॉर्मली यहाँ से देख सकते हैं कि गैपिंग है। आप यहाँ से लॉकिंग प्रेस करना है इसका। ये लॉक हो रहा है लैपटॉप। आप नॉर्मली प्रेस करिए, ये लॉक हो चुका है। अभी हम इसके स्क्रूस लगाएंगे। आप देख सकते हैं नॉर्मली स्क्रूस है इसके। जहाँ से निकाले स्क्रू आप वहाँ पर ही वही स्क्रू लगेगा। अगर आप छोटे की जगह बड़ा स्क्रू लगा दिए तो आपको बबल आ जाएगा पैनल पे। अभी ये दो स्क्रू हम आखिर में लगाएंगे इसकी पट्टी लगे बाद से। यहाँ के भी स्क्रू लगा देंगे पूरे। ये हो चुके हैं। अभी यहाँ का 4 स्क्रूस है जो स्मॉल स्क्रूस रहेंगे। हमने इसको फिक्स कर दिया है। अभी हम इसका कवर लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं ये कवर है इसका बैक कवर। ये लॉकिंग के स्क्रूस आपको टॉप पे आना चाहिए, अप साइड में यहाँ पर लगेगा आपको। अभी हम लगाते हैं इसका कवर। नॉर्मली आपको फिक्स हो चुका है। अभी यहाँ के स्क्रूस लगाएंगे हम फर्स्ट। आप देख सकते हैं मैं यहाँ का स्क्रू लगा रहा हूँ। यहाँ का भी स्क्रू लग चुका है। अभी यहाँ के 2 लगाएंगे, आपका लैपटॉप रेडी। अभी मैं आपको इसमें ऑन करके बताऊंगा इसका BIOS में जाके कि इसका रैम 32 GB हो गया है इसको। अभी हमारा लैपटॉप पूरा रेडी है। अभी हम आपको लैपटॉप इसका ओपन करेंगे। अभी हम इसके BIOS में जाएंगे। आप देख सकते हैं BIOS में के बाद से आपको मोड सेटिंग में जाना रहेगा। इसका BIOS का मेन्यू है F2 करके रहेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर F2। अभी आप यहाँ पर देखिए मोड सेटिंग में के बाद से आपको यहाँ पर दिखा रहा है प्रोडक्ट नंबर तो आपको वही है। इसका सिस्टम मेमोरी 32768 MB मतलब 32 GB रैम है इसका। इसमें अपग्रेड हो चुका है। ऐसी नेक्स्ट वीडियोस के लिए, लैपटॉप रिपेयरिंग, लैपटॉप अपग्रेडेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए, लाइक करिए, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।